हेलो गाइस, आप सभी का अनिल सर आईटी यूट्यूब चैनल सभी का स्वागत है। नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर रेलवे जिसका अप्रेंटिस की वैकेंसी 13 अगस्त 2020 को आई थी 4499 पोस्ट पर, जिसके बहुत से डिवीजन का बहुत लेट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी हो गया। चलो ठीक है, लेकिन अभी तक ज्वाइनिंग किसी का नहीं हुआ। बहुत से जगहों पे बहुत से कमेंट्स आए, हर एक वीडियो में लगभग सभी कैंडिडेट कमेंट करते हैं सर कटिहार डिवीजन का या अदर डिवीजन का ज्वाइनिंग कब होगा। तो कह रहे मार्च में ही डीबी हुआ, अभी तक ज्वाइनिंग नहीं हुआ। तो इसके बारे में मैंने आरटीआई फाइल किया। आरटीआई 23 मई को फाइल किया था, जिसमें लिखा था मैंने रिस्पेक्टेड सर 13 अगस्त 2020 को नोटिफिकेशन जारी हुआ था अप्रेंटिस का 4499 स्लॉट पे। तो बहुत सारे डिवीजन का डीबी हो चुका है, और लेकिन किसी भी डिवीजन ने ज्वाइनिंग नहीं कराया, जैसे कि कटिहार का हो, लमडिंग का हो, न्यू बैंगोई का, डिब्रूगढ़ का, एक्सेट्रा। प्रीवियस ईयर जो पिछले साल कटिहार डिवीजन का जो अप्रेंटिस है उसको कैंसिल कर दिया गया, क्योंकि नया अप्रेंटिस आ गया था। तो इसलिए इस बार भी सभी बच्चे डरे हुए हैं कि फिर नया अप्रेंटिस आ जाएगा तो पुराना वाला शायद फिर कैंसिल कर देगा, तो फिर मेहनत बेकार, एज भी खत्म हो रहा है, सारा खत्म हो जाएगा। तो फिर मैंने कहा उनसे कि सेंट्रल रेलवे, एससीआर और भी डिवीजन जो है इसके बाद आया था अप्रेंटिस, जो कि उसके पहले ज्वाइनिंग भी करा रहा है, लेकिन एनएफआर अभी तक लेट किया हुआ है। आखिर कब तक? मैंने पूछा कि व्हेन एनएफआर रिलीज दियर नोटिफिकेशन फॉर ज्वाइनिंग देयर कैंडिडेट, तो एनएफआर कब अपना ज्वाइनिंग लिस्ट निकालेंगे, ज्वाइनिंग का डेट कब निकालेंगे, कब नोटिफिकेशन जारी करेंगे। तो उनका सिंपल सा एक देखते हैं क्या आया हुआ है उनका रिप्लाई। उनका सिंपल सा रिप्लाई आया है, ये आप ऑनलाइन के माध्यम से आया हुआ है, देख सकते हैं ऑनलाइन और पोस्ट के माध्यम से 4/6 को। ये मेरा एड्रेस है, अगर आपको आना होगा तो आ सकते हैं यहाँ पे। बहुत से कैंडिडेट कहते हैं सर आप हैं कहाँ के, एड्रेस क्या है, तो ये है। और देखिए हमने रेफरेंस दिया, इन्होंने रेफरेंस दिया है कि मैंने यही अपना आरटीआई फाइल किया था 23 मई को। इनमें बस सिंपल सा ये इनका कहना है कि आप जो भी इंफॉर्मेशन हमसे मांग रहे हैं, यानी कि मैं उनसे जो भी इंफॉर्मेशन मांग रहा हूँ वो इंफॉर्मेशन मुझे प्रोवाइड नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि आरटीआई एक्ट के खिलाफ है। तो यही है इंफॉर्मेशन आपको एनएफआर के ज्वाइनिंग के रिगार्डिंग। बस यही इंफॉर्मेशन आप चाहते थे और हमने आपको बना के दे दिया। इस हम भी आरटीआई फाइल किए, इसमें मेरा भी कुछ पैसे खर्च हुए और आपका भी मेहनत लगा, सबका लगा, लेकिन बस उन्होंने लिख दिया कि हम इसको प्रोवाइड नहीं करा सकते। तो आखिर कब कराएंगे ज्वाइनिंग, इसकी चर्चा कर ले थोड़ा सा। कि आपका कटिहार का पिछले साल का, उसके पहले जो अप्रेंटिस आया था उसको पिछले साल जो नोटिफिकेशन आया उसके कारण उसको रद्द कर दिया गया, जिसके कारण सही कैंडिडेट जो है यही कमेंट करते हैं कि सर फिर ना रद्द कर दें, क्योंकि डर है, क्योंकि पिछली बार भी रद्द कर दे तो पिछले वाले कैंडिडेट चले, इस बार ही चले जाएंगे तो दिक्कत हो जाएगा। तो इसलिए बस उम्मीद ही है कि जैसे ही कोई लॉकडाउन खत्म होता है, हर जगह से वैसे धीरे लॉकडाउन खत्म होते जा रहा है, और आपका भी खत्म हो ही जाएगा हर जगह का। तो जैसे ही लॉकडाउन खत्म होगा, सब स्थिति नॉर्मल होगी, तो मेरे ख्याल से ज्वाइनिंग करा लेगा। और लेकिन इसमें टाइमिंग थोड़ा लग सकता है, लेकिन धीरे धीरे करा लेगा। अगर मेरा अनुमान, अगर हम उनसे पूछिए तो अब धीरे धीरे लॉकडाउन खत्म हो रहा है, तो जुलाई के एंड तक मेरे ख्याल से कुछ नोटिस आ सकता है। और मेल बस आप चेक करते रहिए, अगर मेल नहीं चेक करेंगे तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है, तो मेल चेक करते रहिए। और आपको कोई भी मेल आता है तो anilsir@gmail.com पे फॉरवर्ड कर दीजिएगा, जिससे हम बच्चों को बता पाएँ। और बस यही इन्फॉर्मेशन थी आपको बताने के लिए। तो आपसे बस इतना गुजारिश रहेगा कि आप धैर्य रखिए। बहुत अगस्त से ही आप वेट कर रहे हैं, तो और अगस्त तक वेट कर लीजिए। अगस्त तक शायद ज्वाइनिंग हो जाए आपका। 1 साल पहले से ज्वाइनिंग का फॉर्म अप्लाई किया था, 1 साल बाद ज्वाइनिंग होगा और 1 साल तक का ट्रेनिंग ही होगा। तो आपका लगता है कि मेरे ख्याल से 2 साल का अप्रेंटिस मान सकते हैं इसको, लेकिन आपका थोड़ा वेट करना होगा। बस थोड़ा वेट करिए, जैसे कोई नोटिस आता है, कोई ज्वाइनिंग आता है, तो आपको मेरे से पहले आपको पता चल जाएगा आपके मेल पर। ठीक है, आप अपना मेल चेकआउट करते रहिए और आप मेल चेक कीजिए। कोई भी जानकारी अगर आपको मिलती है तो हमें बता दीजिएगा, और हम भी कोशिश करेंगे कि आपके लिए कहीं से कोई नोटिस मिलता है तो आपको प्रोवाइड कर दें। चैनल पर मिलते जाएगा। तो तब तक अनिल साइटी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लाने वाले हैं। बहुत जल्द मिल जाएगा, मेरे ख्याल से 2 से 3 दिन के अंदर आपको मिल जाएगा। वो कोई भी वीडियो हो सकती है जो आपको लिए हेल्पफुल होगी, वो आपके लिए इम्पोर्टेंट हो सकती है, तो उसे देखिएगा, उसके लिए सब्सक्राइब कर लीजिए। हम मेरे पास बहुत सारे आइडियाज़ हैं जिसके लिए आपके लिए बहुत से वीडियो लाने वाला है, तो सब्सक्राइब कर लिए, बेल आइकन को प्रेस करिए। बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर आप आईटीआई या कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो इस वेबसाइट से आप टेस्ट सीरीज दे सकते हैं। यहाँ पे साइन अप पे क्लिक करके फ्री में टेस्ट सीरीज दे सकते हैं। साइन अप कीजिएगा, यहाँ पे नाम इंटर करना होगा अपना, यहाँ पे रोल नंबर, यहाँ पे सेशन चूज कर लीजिए आपका आईटीआई कौन सा सेशन है, और यहाँ पे एड्रेस चूज कर लीजिए क्या एड्रेस है, पूरा एड्रेस, स्टेट, यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट चूज कर लीजिएगा कौन सा डिस्ट्रिक्ट है आपका, पिन कोड इंटर कर दीजिएगा, यहाँ पे पूरे तरह से मोबाइल नंबर इंटर कर दीजिएगा, ईमेल आईडी, और यहाँ पर ट्रेड इंटर करना होगा कौन सा ट्रेड के लिए आप एप्लीकेबल है, इलेक्ट्रीशियन, फिटर, इलेक्ट्रॉनिक, मैकेनिक, कौन सा ट्रेड है, और साथ ही आप यहाँ पे कॉम्पिटिटिव एग्जाम किस कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। यहाँ पे डीएफसीसीएल का भी करंट में चल रहा है, तो डीएफसीसीएल का जो इलेक्ट्रीशियन होंगे इलेक्ट्रिकल यूज कर लेंगे, फिटर के लिए आपका जूनियर एग्जीक्यूटिव मैकेनिकल यूज कर सकते हैं सेलेक्ट करके। फिर उसका ऑप्शनल सब्जेक्ट है, मैथ है, रीजनिंग है और जीके जीएस है, ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए है, तो आप इसको यूज कर सकते हैं। और सिक्योरिटी क्वेश्चन ले लीजिएगा, कौन सा क्वेश्चन आपको पेट नेम या बर्न या उसका आंसर यहाँ पर एंटर कर दीजिएगा ताकि आपको फॉरगेट पासवर्ड करने में आसानी रहेगी। और यहाँ पे अपना फोटो चूज कर लीजिएगा, फिर उसके बाद यहाँ पे आपको रेफरल कोड यूज करना होगा। अगर मेरा रेफरल कोड यूज करते हैं तो एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलेगा आपको, अनिल @2020, इसको यूज करिएगा। फिर क्रिएट प्रोफाइल किया तो आपका आईडी और पासवर्ड आपके ईमेल आईडी पर भेज दिया जाएगा, जो आपका ईमेल आईडी आप यहाँ पे एंटर करेंगे, यहाँ पे वो ईमेल आईडी आपके मोबाइल नंबर पर भेज दिया जाएगा, ईमेल आईडी पर भेज दिया जाएगा आईडी और पासवर्ड। उसके बाद आपको लॉगिन पर आना है, स्टूडेंट लॉगिन करिएगा, तो स्टूडेंट लॉगिन पर क्लिक करके आप आसानी से लॉगिन करके टेस्ट सीरीज दे पाएंगे।